सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। सबसे पहले, गलत समय पर छींक आने को भारत में बहुत ही टर्म से जोड़ा जाता है, लेकिन छींक आना एक स्वाभाविक क्रिया है। पर आपको पता है कि छींक क्यों आता है? इसके पीछे रीजन क्या है? आखिर छींक हमें क्यों आता है? अगर आपको इसका रीजन नहीं पता है तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हमें छींक क्यों आते हैं। तो दोस्तों, छींक के दौरान हमारे फेफड़ों की हवा तेजी से हमारी नाक के रास्ते बाहर आती है, ये तो आपको पता ही होगा। तो ये जो प्रोसेस है, मतलब ये जो क्रिया है, तब होती है जब हमारी नाक के अंदर कुछ चला जाता है, या तो कोई धूल का पार्टिकल, कोई बड़ा पार्टिकल या कुछ भी चला जाता है। तब नाक की मॉकिस मेम्ब्रेन, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, मॉकिस मेम्ब्रेन से टकराता है वो पार्टिकल, तो छींक हमें आता है। ये जो है छींक का कारण बन जाता है। तो दोस्तों, जब कोई पार्टिकल इस मेम्ब्रेन से टकराता है तो हमारी नाक उसे तेजी से बाहर निकालने की कोशिश करती है, जिस कारण से हमें छींक आती है। ऐसा तभी होता है जब हमें जुकाम हो जाता है, क्योंकि उस टाइम जब हमें जुकाम हो जाता है तो उस टाइम हमारी नाक की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो सूज जाती है और उसमें खुजलाहट होने लगती है। तो वही खुजली होने की वजह से हमें छींक आने लगती है। तो यही रीजन है दोस्तों कि हमें छींक आती है। तो कोई नाक में कोई पार्टिकल जा सकता है, कोई बड़ा पार्टिकल है, तो जब हमें जुकाम हो जाता है तो उस टाइम जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है उसमें सूजन हो जाता है, सूज जाता है, तो उस टाइम हमें खुजलाहट होती है, खुजली होने लगती है, तो हमें छींक आने लगती है। तो यही रीजन है दोस्तों छींक आने का। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बगल में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर देना। और कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।